पानी जाना आधो बार तो गाड़ी जाना और इसको पॉज कर बाकी नहीं यहाँ पर। पानी पी जा रहा हूँ। ये हमारे गुड्डू साहब, ये हमारे परवेज साहब, और ये हम हैं, और ये हमारा पानी। और यहाँ पर पार्टी चल रही है। आप सब लोग देख सकते हैं ये नज़ारा।